हेलो नमस्कार वेलकम टू माय चैनल लर्निंग विथ फन। आज आम डायग्राफ थ विषय पढ़ा। थ टी एच थ थैंक थिक थॉर्न थम है बिगिनिंग साउंड थ से भाव में एंडिंग साउंड टीथ बाथ थ्री ये है टी एच रो थ साउंड आउ किछटा द साउंड करता है टी एच ई द दीज दोज दे आउ किछि होता है ब्रदर फादर मदर देम एपरी भाव में टी एच द साउंड करता है किसी थ साउंड करता है आउ किसी द साउंड करता है तेणु ये है थ साउंड थैंक थिक थॉर्न थम टीथ बाथ एटी थ साउंड करता है आउ किसी द साउंड करता है जेपरिक द दीज दोज दे ब्रदर फादर मदर देम एगुड़िक द साउंड करता है तेणु एगुड़ा है डायग्राफ द।